आज आम स्लैब कास्टिंग करवा ए भुवनेश्वर गोटे 191 स्क्वायर मीटर डुप्लेक्स होउची कोलथिया लोकेशन रे। कम समय रे मैनुअल मिक्सिंग कंक्रीट विषय जानिबा सिविल इंजीनियरिंग इंटरव्यू रे निहाती काम रे आसीबो। आमे एठी डॉक्टर फिक्सिट पिडिप्रूफ LW+101 यूज करूछु बिकॉज इट इज कंप्लीटली पॉलीकार्बोक्सिलेट बेस्ड कंपाउंड जहाँ न्यू जेनेरेशन रो एडमिक्सचर अटे। आमे मध्य सुपर प्लास्टिसाइजर आकु कहि परिबा। मने रखंतु एही पॉलीकार्बोक्सिलेट बेस्ड केमिकल आमर गुड़ आउ चीनी सहित सामंजस्य अछि। सुगर आउ जागेरी मध्य कार्बोक्साइल ग्रुप रु ही आसीछि। आमे पूर्वरु सीमेंट फैक्ट्री नॉलेज पई गोटे वीडियो बनै सारिछु। डिटेल ले जानिबा को हेले आपण आम चैनल रे देखि परिबे। एही डॉक्टर फिक्सिट पिडिप्रूफ कंपाउंड रो व्यवहार रो मूल कारण हैला कंक्रीट वर्केबिलिटी को इंप्रूव करैबा सहित जहां वाटर सीमेंट रेशियो को प्रॉपर्ली मेंटेन करि परिबो फ्रेश कंक्रीट स्टेज रे। मने रखंतु एही कंपाउंड मध्य एंटी कोरेसिव एजेंट भली काम करे जेमिति कि कंक्रीट भितरे थिबा स्टील को कलंकी हेबाकू दिएनी। बेटर रिजल्ट पाई आपण कंक्रीट करिबा पूर्वरु सीमेंट आ वाटर सहित एही कंपाउंड को प्रॉपर्ली मिक्स करंतु। कंक्रीट करिबा पूर्वरु एही सीमेंट स्लरी को स्टील ऊपर पोर करंतु। मने रखंतु एज पर द क्लासिक लॉ स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट इंक्रीज विथ द सीमेंट कंटेंट एंड डिक्रीज विथ द वाटर कंटेंट। जदि कंक्रीट पूर्वरु आमे सीमेंट स्लरी सहित एही केमिकल यूज करिबा देन पोस्ट कंक्रीट रे छातर स्ट्रेंथ बढ़िबा सहित कंक्रीट समय रे रेट ऑफ हाइड्रेशन को मध्य हमें कंट्रोल करि परिबा। मने रखंतु डॉक्टर फिक्सिट पिडिप्रूफ LW+101 आमे गोटे 50 kg सीमेंट बैग रे मिनिमम 300 मिलीलीटर यूज करिबा कंक्रीट रो मिक्सचर टाइमिंग रे आउ जेतबेले आमे सीमेंट स्लरी बनौचे से टाइमिंग रे। मोस्ट इम्पोर्टेंट आज स्लैब कास्टिंग रे 0.45 वाटर सीमेंट रेशियो आमे यूज करूछु। दैट मीन्स 1 kg ड्राई सीमेंट रे 450 मिलीलीटर पानी आउ पिडिलाइट रो केमिकल को मिक्स करी स्टील रेनफोर्समेंट ऊपर पोर करूछे। आपण माने जानिछंती कि वाटर सीमेंट रेशियो कोठू डिराइव हेछि तो जॉन अब्राहम्स प्रेजेंटेड देयर क्लासिक लॉ जहा कि S = A divided by B to power X where X is the water cement ratio। मन रखि थांतु X is the water cement ratio। जदि आमे देखिबा फ्री वाटर सीमेंट रेशियो होछि 0.5। 0.5 मीन्स गोटे केजी ड्राई सीमेंट रे 0.5 लीटर आमे वाटर यूज करि परिबा। आपण माने निहाती जानिथिबे मैनुअल मिक्सिंग रो रेशियो रे कंक्रीट बेले बेले गुड़िया गुड़िया देखा जाए। कंक्रीट हेई सारला परे हनीकम देखा जाए। कारण कोन? कारण अति सिंपल प्रॉपर मिक्सिंग प्रोसेस डेरिवेशन इन वॉल्यूम। सजेस्टेड मिक्सिंग रेशियो हैला पर 50 kg सीमेंट बैग सहित 1.5 टाइम्स फाइन एग्रीगेट माने बाली, 1 टाइम्स 10 mm डाउन साइज कोर्स एग्रीगेट माने छोटो गोड़ी और 1 टाइम्स 20 mm डाउन साइज कोर्स एग्रीगेट माने बड़ गोड़ी। आउ डॉक्टर फिक्सिट पिडिप्रूफ पर 50 kg बैग रे 300 मिलीलीटर। ट्रस्ट मी सजेस्टेड मिक्सिंग रेशियो 1:1.5:2 आज M25 रो मैनुअल मिक्सिंग सियोर टारगेट मीन स्ट्रेंथ अचीव करिवो 28 डेज रे। एही मिक्सिंग रेशियो रे आमे टारगेट मीन स्ट्रेंथ पाइथिलु 31.5 न्यूटन पर mm² 28 डेज रे M25 ग्रेड रो। एही टारगेट मीन स्ट्रेंथ आउ कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ विषय रे आमे पूर्वरु वीडियो बनै सारिछु। आपण डिस्क्रिप्शन रे लिंक रे देखि नियंतु बहुत काम रे आसीबो खास करी कि इंटरव्यू रे। मने रखंतु इंटरलॉकिंग स्टीरअप कोन? स्लैब कंक्रीट रो टॉप लेवल रु 20 mm छाड़ी दीटा स्टीरअप और रिंग कॉलम रे बांधंतु 25 mm गैप रे जहां मैक्सिमम स्ट्रेस को कंट्रोल करिवो कन्फाइनिंग जोन। इट इज ए वेरी गुड स्ट्रक्चरल प्रैक्टिस फॉर अर्थक्वेक रेजिस्टेंट स्ट्रक्चर। कंक्रीट पूर्वरु स्लैब रेनफोर्समेंट रे इलेक्ट्रिकल जंक्शन आउ फैन पॉइंट्स रे आउ इलेक्ट्रिकल पॉइंट्स रे इलेक्ट्रिकल ड्रॉप डाउन कंडक्ट पाइप रो मैक्सिंग टेप सहाय्य रे बंद करंतु। आउ दरकार पड़िले एनामेल पेंट रो कलर दियंतु नचेत कंक्रीट पर इलेक्ट्रिकल पॉइंट्स खोजिबारे कष्ट हेबो किंबा इलेक्ट्रिकल कंक्रीट को मने इच्छा चिप करिबा को पड़िबो। आजिकाली इलेक्ट्रिकल हैंड वाइब्रेटर आसुची। प्लेट वाइब्रेटर रे कंक्रीट को प्रॉपर्ली कंपैक्ट करिबा उचित जहा कि कंक्रीट पर भल फिनिश लेवल निहाती आसीबो। मने रखंतु सीमेंट रो इनिशियल सेटिंग टाइम अप्रोक्सीमेटली 30 मिनिट एंड फाइनल सेटिंग टाइम एडमिक्सचर पर अप्रोक्सीमेटली 6 to 10 आवर्स थाए। तेणु कंक्रीट
कंप्लीट हबार 4 घंटा पर जदि कंक्रीट को आपण हॉट वेदर रे करिसंती तो वाटर स्प्रे करंतु जहाँ हेयर क्रैक को मिनिमाइज करिवो आ वाटर सीमेंट रिएक्शन टाइमिंग रे। Don't forget to provide the share key at each continuous structural member like column or any retaining wall at confining zone. एक्सपेक्ट करूछु एही शॉर्ट टाइमिंग रे कंक्रीट विषय रे इंपोर्टेंट नॉलेज गेन कले। जदि आमर एही वीडियोटी आपनकु भलो लागिछि देन प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब आवर चैनल। Don't forget to subscribe your channel. We will be with you in advanced engineering topic on the next video completely free. Bye bye.